यो इस रमजान जो मर्जी हो जाए दो तीन काम है जिनका अपने ख़्याल करना है पहला काम जैसे रमज़ान में ज़िंदगी गुजार रहे हैं रमजान में भी ऐसे गुजार नमाजी कुरान मजीद की तिलावत गुनाहों से खुद को बचाना नेकियां करना दूसरा काम रमज़ान में जैसे मैंने पहले बोला था कि गुस्सा नहीं करना वैसे गैर रमज़ान में भी गोसा नहीं करना अगर आपके मातहत कोई बंदा है उसको प्यार के साथ एक बंदा आका करीम अली सलात वसलाम की बारगाह में आया सहाबी रसूल है अर्ज़की के या रसूल अल्लाह मेरा जो खादिम है मेरा जो ग़ुलाम है क्योंकि पहले गुलामों का सिलसिला होता था तो ये गलतियाँ बड़ी करता है मैं तंग आ जाता हूँ क्या करूँ मैं सात आठ गलतियां करता मैं माफ़ कर देता हूँ यहाँ पर तो हम हजरत जी एक ही नहीं माफ़ करते सात आठ गलतियां करता मैं माफ़ कर देता हूँ लेकिन बर्दाश्त नहीं होता ये बड़ी गलतियां करता है तो आका क़रीम अलैहि सलात सलाम ने इरशाद फरमाया कि साठ से सत्तर मरतबा माफ़ कर दिया कितना साठ से सत्तर मरतबा वो गलतियाँ जो बर्दाश्त नहीं होती माफ़ करती तो फिर वो साहब आगे से आज करने लगे यार रसूल्ला अगर इससे भी ज़्यादा करे तो बाका करीमरे सलात तो सलाम ने इर्शाद फरमाया जैसे खुद दिल में ये ख्वाहिश लेकर बैठा हुआ है कि इतना गुनाहों के बावजूद भी मेरा रब मुझे माफ़ कर देगा वैसे तू भी अपने से नीचे वालों को माफ़ कर दे ना तंग किया गया ये, ये मखलूक है पता नहीं किसके दिल में क्या है पता तो नहीं कौन सा बंदा किस शान का मालिक है जिसको हम सारी ज़िंदगी समझते रहे कि भाई जान ये पहली साफ़ का बंदा है ये रिस्पेक्टफुल बंदा है इसकी बड़ी इज़्ज़त है क़यामत दिन पता चले कि वो तो जूतियों में बैठने के भी काबिल नहीं था और जिसको हम समझते रहे कि ये बंदा किसी काम का नहीं है जूतियों में भी बैठने के काबिल नहीं है क़यामत दिन पता चले कि रब ताला के हाँ पहली सफ़ में पहला बंदा ही वही है किसको क्या पता किस रूप में कौन फिर रहा है मेरे भाइयों बचना किसी का दिल दुखाने से बचना किसी को परेशान करने से बचना किसी को तंग करने से बचना किसी को नाराज ना करना इस माह मुकद्दस में अगर कोई भी बंदा किसी से नाराज़ है तो रब की रजा के लिए उसको माफ़ करके उसके साथ सुलह करें अगर कोई बंदा आपकी ना हक कोई चीज़ खा के बैठा हुआ उसको माफ़ करें तो आककरी मलिकी सलातम का फरमान है कि जो बंदा ताकत होने के बावजूद भी खामोश हो जाए जो बंदा हक पर होने के बावजूद भी अपना हक छोड़ दे आकक्री मलिकी सलात वाम ने इशाद फरमाया क्यामत वाला दिन जन्नत में रबाली से उसको मैं उसका हक दिलवा दे दूँगा भाई ये दुनिया तो आर्जी है ये ज़मीनें भी आर्जी हैं ये जायदाद ये माल और दौलत आर्जी है ख़त्म हो जाएगी जन्नत में रहने वाला जो हैफ़ी हा ख़ालिदन दायमी ज़िंदगी है जो चला जाएगा वो वापस नहीं आएगा अब ये फ़ैसला हमने करना है कि हमें दुनिया का ऐशो आराम चाहिए माल और दौलत चाहिए ज़मीन चाहिए इज़्ज़त चाहिए या जन्नत में चाहिए ये फैसला हमने करना है तो माफ़ करना सीखे परेशान ना करें किसी